अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो आपके लिए है। मोहब्बत की खूबसूरती का तकाज़ा है कि जब दूसरे फ़रीक की आंखों में गम उतर आए तो झगड़ा ख़त्म कर देना चाहिए। महबूबे मन, ये कैसा हुस्न है कि अगर मैं हर लम्हे तुम्हारे चेहरे को सैकड़ों बार देखूं तो फिर भी मुझको आरज़ू होती है कि काश एक बार और देख सकूं। कभी नकाह नामों पर किए गए साइन सिर्फ नकाह के साइन नहीं होते, बल्कि कभी कभार ये साइन किसी की मोहब्बत को दी गई तलाक के साइन भी होते हैं।